तो फ्रेंड्स आप सुन ही रहे होंगे इस फैन पर कुछ एक आवाज़ हो रहा है, एक्स्ट्रा सा साउंड आ रहा है। तो इस साउंड को कैसे सही करेंगे? तो अगर साउंड सही करने के लिए सबसे पहले हम इस फैन को यहाँ से निकाल लेंगे। तो निकाल के मैं दिखाऊंगा आपको कैसे इस फैन का साउंड को सही करते बिल्कुल स्मूथ साउंड आए। तो सबसे पहले इसको मैंने स्विच ऑफ कर दिया। अब इसे स्टॉप होने देता हूँ। स्टॉप होने के बाद मैं इसे यहाँ से निकाल लूँगा। तो निकाल के फिर इसे पूरा ओपन करूँगा। ओपन करके देखूँगा कोई अंदर भी, ये इसका रीज़न होता है कि आपका कोयल में कुछ प्रॉब्लम्स टच हो कहीं पे, या फिर आपका ग्रीजिंग के कारण से ये प्रॉब्लम्स होता है। हालांकि ये नया फ़ैन है, ये करीबन 1 ही महीना हुआ है इसे नया लेने हुए। तो अब इससे सबसे पहले इस क्लिप को यहाँ से ओपन कर लेंगे इसे खोलने के लिए। फिर यहाँ से जो नट बोल्ट लगा हुआ है इसे निकाल लेंगे। निकाल के यहाँ से पावर से डिस्कनेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले। तो अभी इस फैन को यहाँ से हमें निकालना है। तो दोस्तों ये काफ़ी गर्म हो चुका है, हाथ नहीं दे पा रहा हूँ इस पर। तो कुछ कपड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा डाल के इसके मदद से ही मैं इसे निकाल लूँगा यहाँ से। निकाल के फिर आगे इसको पूरा कम्प्लीटली ओपन करूँगा। सो देखिए मैं यहाँ से निकाल लिया इसे। अभी इसे ओपन करना है। वीडियो थोड़ा स्किप कर करके दिखा रहा हूँ, जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स है वही दिखा रहा हूँ जो आपका ज़रूरी है। तो ये सारे पंखे को मैं यहाँ से सबसे पहले अलग कर लूँगा। अलग करने के बाद इससे जो कनेक्शन वगैरह है इसे भी मैं निकाल लूँगा यहाँ से। जो यहाँ पे देखिए जो रेड वाला कॉमन है और बाकी दोनों कंडेंसर पे लगा हुआ है, पीला वाला एंड ब्लू वाला जो है ये दोनों कंडेंसर पे लगा हुआ है कैपेसिटर पे। तो इसे यहाँ से मैं कम्प्लीटली रिमूव करके साइड कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे ये पूरा कम्प्लीटली ओपन करना है। तो मैं बाकी का जो स्क्रू लगा हुआ है इसे भी मैं खोल लूँगा यहाँ से, पेचकस से खोल के। फिर इसका अंदर में कोई प्रॉब्लम्स है कि नहीं इसे मैं चेक करूँगा। तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई मेजर प्रॉब्लम होगा। इस पर ग्रीजिंग का प्रॉब्लम हो सकता है, तो गर्मी के कारण ग्रीस सूख गया होगा, ये भी हो सकता है। तो फिर काफ़ी दिनों से मतलब पड़ा हुआ था ना, ये ब्रांड न्यू था तो यूज़ नहीं हुआ। तो फ़िलहाल मैं यूज़ कर रहा हूँ, 1 ही महीना हुआ। तो इसे मैंने रिमूव कर लिया, इसको जो ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ से यहाँ पे एक स्प्रिंग दिया हुआ है। इसका नीचे देखिए एक यहाँ पे छोटा सा बियरिंग है, और ये है वो कोयल। तो देखिए इस कोयल का नीचे भी एक बियरिंग है, और केवल कोयल में जब मूविंग कर रहा हूँ तो बिल्कुल फ्रीली मूविंग हो रहा है, ऐसे कुछ नहीं है, कोई साउंड वगैरह नहीं आ रहा है। तो थोड़ा बहुत जाम हो रहा है, बट इसमें से मुझे एक कन्फ्यूजन हुआ है कि इसका बियरिंग पे ग्रीस जो है, ग्रीस सूख गया होगा। तो इसे ग्रीजिंग कर लूँगा मैं। तो देखिए यहाँ पर एक बियरिंग है, इस पर देखिए ग्रीस नहीं है, बिल्कुल सूखा हुआ है। तो देखिए इस दोनों बियरिंग को मैं ग्रीजिंग कर लूँ। यहाँ पर एक बियरिंग है और एक और बियरिंग है यहाँ पर इसका ऑपोजिट साइड पे। तो इसे खोलने के लिए सबसे पहले आप उस वायर को कुछ इस तरह से कर लें, और वहाँ पर एक एक्स्ट्रा सा कार्ड डाल के, वुडन पीस डाल के उसका ऊपर हथौड़ी से प्रेस करें, मारे, तभी ये निकल जाएगा आपका बड़ी आसानी से। डायरेक्ट हथौड़ी से मारने पर यहाँ पर स्पॉट आ सकता है। तो मेरा ये लगभग ओपन हो चुका है, मैं इसे यहाँ से निकाल लूँगा। तो नमस्कार। तो दोस्तों मेरा नाम संजय है और आप देख रहे हैं टेक्निकल कॉन्सेप्ट। दोस्तों चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबा के ऑल कर दें, क्योंकि मैं ऑलवेज इलेक्ट्रॉनिक रिलेटेड वीडियो अपनी चैनल्स पे लाते रहता हूँ। तो चलिए तो वीडियो में आगे बढ़ते। तो देखिए जो मैं बता रहा था, मैं इसके नीचे कोयल का नीचे एक और बियरिंग है। देखिए यहाँ पर भी एक और बियरिंग है, इस पर भी बिल्कुल ग्रीज सूखा हुआ है, ग्रीज नहीं है, जिसका चलते हुए ये एक साउंड थ्रो कर रहा है, जो फैन में साउंड थ्रो कर रहा था। देखिए यहाँ पे कोयल पे कोई कहीं पे टच होने की कोई मार्क वगैरह नहीं है, बिल्कुल फ्री है कोयल में, कहीं पे भी टच नहीं हो रहा है। तो यानी कि मेरा ग्रीजिंग के चलते हुए जो ग्रीज सूख गया, बियरिंग का आवाज़ साउंड निकाल रहा था मेरा। तो मैं ये दोनों बियरिंग पर थोड़ा ग्रीजिंग कर लूँगा। ग्रीजिंग करके दोबारा इसे जोड़ के आपके सामने करके दिखाऊँगा। देखिए यहाँ से मैंने ग्रीज थोड़ा ले लिया। वैसे आप सफ़ेद वाला जो ग्रीज होता है उसे यूज़ करना चाहिए। तो अगर ना हो सफ़ेद वाला आपके पास तो इससे काम चला दीजिए, जो कि मैं फ़िलहाल ये इसी ग्रीस से काम चला रहा हूँ। तो इसे डाल दिया मैंने यहाँ पर, देखिए कुछ इस तरह से। उसका नीचे से भी थोड़ा बहुत डाल देंगे अंदर। तो इससे क्या होगा, इस बियरिंग के अंदर ग्रीस चला जाएगा। जो बियरिंग के अंदर कुछ ऑयली टाइप का होता रहेगा, स्मूथली ये मूव होगा। बियरिंग का जो बॉल का साउंड है वो साउंड बिल्कुल साउंडलेस हो जाएगा। तो देखिए मेरे दूसरा हिस्सा जो इस पर भी कुछ थोड़ा बहुत ग्रीस डाल देना है, इस पर कुछ ज़्यादा ही डालना है। तो इस पर देखिए मैं
ग्रीस डाल दिया चारों ओर से, तो बीच में कुछ और ज़्यादा डाल दूंगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने ग्रीस और लगा लिया थोड़ा। तो अभी इसे थोड़ा साफ़ कर लेता हूँ मैं, अंदर कुछ अगर एक्स्ट्रा से रह जाए कोयल ऑयल में ना लगे। तो अभी इसे जोड़ना है। तो जोड़ने के लिए आपको आपका जो कोयल है इसे सबसे पहले इस पर जोड़ लेना है, जैसे था उसी टाइप से। वीडियो को मैंने थोड़ा थोड़ा स्किप किया है, जो इम्पोर्टेंट पार्ट्स को मैंने आपको दिखाया, जो आपको मतलब सॉल्यूशन के लिए जो करना है उसी को दिखाया। अब देखिए मेरा ये बिल्कुल स्मूथ मूविंग हो रहा है। तो अभी इसको मैं फिर दोबारा ये वाला जो साइड का इसे डाल के तो बियरिंग को जो सही ढंग से सेट करने लगे बियरिंग पे इस कोयल को, तो ऊपर से थोड़ा कोई एक वुडन पीस डाल के आपको दोबारा यहाँ से कुछ हथौड़ी से या कुछ वुडन पीस से मारना है। मारने से ये सही ढंग से सेट हो जाएगा। और इस कवर पर कुछ इस तरह से लगेगा ये, जो इस बियरिंग पे ऑपोजिट जो साइड है कोयल वाला ये लगेगा, लग के कुछ ऐसा पैकिंग होगा। खैर मैंने स्प्रिंग नहीं डाला अभी फ़िलहाल, मैं आपको दोबारा निकाल के स्प्रिंग लगा के दिखा रहा हूँ। तो इसमें से तो अब देखिए मैंने दोबारा ओपन किया और स्प्रिंग को यहाँ डालना है। एक स्प्रिंग रहता है ये, इस स्प्रिंग को डालना है यहाँ पर। तो स्प्रिंग को डाल के यहाँ से मैं दोबारा इसे जोड़ लूँगा। तो अब जितने भी स्क्रू वगैरह है इसे सारे स्क्रू को यहाँ पे सेट कर लेना है कुछ इस तरह से आपको। तो देखिए मैं ये सारे स्क्रू पेचकस से टाइट कर देता हूँ। तो ऐसे करने के बाद जो बाकी का कनेक्शन है जो आपके सामने ही मैंने खोला था, वो कनेक्शन आपको कर लेना है उसी टाइप से जैसे कि मैंने दिखाया। और कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम्स रहे तो इसका एक और वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, तो इसका लिंक मैं दे दूँगा आई बटन पे, वहाँ से देख के आप कर सकते हो। अभी देखिए मेरा बिल्कुल साउंड स्मूथ है, तो बिल्कुल बढ़िया साउंड आ रहा है, इसमें कोई एक्स्ट्रा साउंड नहीं है। तो आज का वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नया वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।